our topic is narration. Please write down. Only utne hi the beta. Yes. Narration. We did narration in PT 2 and PT 3 also. So this time, I hope आपको पहले से बहुत कुछ आता होगा. Let's start now. I will write one sentence and you have to tell me what do we call it. The sentence is yes, beta. Yes, yes. So our question is, he says, I am not alone. So this sentence is divided into two parts. First part is this, not the answer. First part is this, second part is this. Do you know what do we call it? This is called what? What do we call this? Iska names kya hai? Isko bolte kya hai? Anyone, you can raise your hand. Yes. Yes, Janisha. Sorry, Krishna. Yes, ma'am. What do we call it, beta? This part Excuse is called... Excuse me, ma'am. Yes. Ma'am, he say that he is not alone. No, beta, I'm not asking the answer. I'm asking first part ko kehte kya and second ko. Silence should be there. Arjun? Last boy, pehle aap yahan bhi aao second bench pe. हाँ जी आप यस सुहाना मैम ही सेज रिपोर्टिंग वर्ब एंड आई एम नॉट अलोन रिपोर्टिंग स्पीच ओके वेल डन बेटा सो दिस पार्ट इज कॉल्ड रिपोर्टिंग वर्ब एंड दिस पार्ट इज कॉल्ड रिपोर्टेड स्पीच Now the names are clear. Reporting verb. Here is the verb part, and that is the speech dialogue. Okay. Now rule number one. Now rule number one. बेटा आपने नहीं चुप रहना तो बाहर जाओ please. Rule number one is. If in the reporting verb part, this is your reporting verb. Please keep in mind, this is your reporting verb. If present tense is written here or future tense, then there will be no change inside. If outside present tense is written or future tense, then there will be no change in the tense. Please write down this rule. If present tense, please note down rule number one. If present or future if present or future tense is written in reporting verb bracket mein likh dena outside ye bahar wali side if present or future tense is written in reporting verb that is outside isse aapko yaad rahega outside then there will be no change ko capital letters mein likh dena then there will be no change Then there will be no change in the tense. Yes. Inside. Yes. No change in the tense. Inside. मतलब समझ आ गया सबको ये? Outside, if present tense is given or future tense, then there will be no change. अब मैं आपको कुछ examples दे रही हूँ आपने मुझे answer बताने हैं ठीक है? Thank you.
यस बेटा सारा कुछ लिखना है आपको और एग्जाम में यहीं से रिवाइज करना है, नॉट फ्रॉम द बुक. नाउ एग्जाम्पल, ही सेज now whenever you just write the answer of narration you have to keep in mind you have to see this thing first which tense it is this is your present tense future tense or past tense present tense this is your present tense so now note down the rule now keep in mind rule number 1 if present tense is written outside this is your present tense there will be no change in the tense this is your was it will remain same so your answer will be no you cannot change this thing never he says that he was absent well done so this is your present tense if present tense is written outside then there will be no change inside next sentence Wait. कौन है तो म्यूजिकल वे में बोल रहे वन बाय वन गिव मी आंसर सेकेंड बेंच बेटा यस प्लीज विच टेंस इट इज दिस इज फ्यूचर टेंस सो इफ फ्यूचर टेंस इज रिटन आउट साइड डू वी चेंज समथिंग इन साइड और नॉट What do wait? He will tell me. Yes, beta. What should I change then? क्या change करूँ मैं? सात्विक. कोई change नहीं. Tense में change नहीं होगा. ठीक है? We आपको change करना है. We कौन है बेटा? Yes. So your answer will be. Answer बोलना. Yes, madam. Okay, sit down, please. Both of you, beta, abhi baith jao, please. Now, this was the, I think, easiest thing. If present tense is written outside, there will be no change in the tense. Future tense is written outside, no change. But the problem is, jab past aa jayega. Whenever past tense is there, then there will be many changes. Bahut sari changes honge. Now we are going to discuss that. Said aayega, par andar tenses bhi sare change ho jayenge. Rule number 2. If past tense is written outside, then change in tense will take place. There will be change in tense. अब क्या क्या changes होनी है? We are going to make a list.
क्या क्या चेंजेस होनी है, वी आर गोइंग टू मेक अ लिस्ट एंड लर्न इट साइड बाय साइड. आफ्टर डिस्कसिंग दीज आई विल आस्क यू द रूल्स. ठीक है, आपकी नोटबुक्स बंद करवा के आपसे सारे रूल सुनने. नाउ लेट्स बिगिन. रूल नंबर वन, किसी को पता है सिंपल प्रेजेंट टेंस में क्या यूज करते हैं, कौन सी फॉर्म यूज करते हैं सिंपल प्रेजेंट में, और सिंपल पास्ट में? सो आवर फर्स्ट रूल इज सिंपल प्रेजेंट विल चेंज इनटू सिंपल पास्ट. वी वन विल चेंज इनटू वी टू. वर्ब फर्स्ट फॉर्म विल चेंज टू वर्ब्स सेकंड फॉर्म. यस, आप कौन बताएगा? जशन. जशन, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में हम क्या यूज करते हैं? प्रेजेंट कंटिन्यूअस में प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस. उसके अलावा अब इसकी पास्ट फॉर्म क्या होगी? पास्ट कंटिन्यूअस. तो यू कैन नोटिस वन थिंग कि मैं जो जो मेरे पास प्रेजेंट आ रहा है, आई एम जस्ट चेंजिंग देम इनटू पास्ट टेंस. प्रेजेंट को मैं किस में चेंज कर रही हूँ? पास्ट में. जशन प्लीज सिट डाउन बेटा. नाउ अब दिस इज योर सिंपल प्रेजेंट टेंस, प्रेजेंट कंटिन्यूअस. उसके बाद कौन आया? प्रेजेंट परफेक्ट. क्या रूल होता है प्रेजेंट परफेक्ट का? एनीवन? प्रेजेंट परफेक्ट. स्लो बोलना, इसके बाद मैंने कानव से पूछना. यस, स्लो. फर्स्ट श्योर? श्योर. सेकंड? ओके कनव, कनव प्लीज अनम्यूट. कनव, व्हाट डू वी यूज इन प्रेजेंट परफेक्ट टेंस? प्रेजेंट परफेक्ट एक और कंप्लेंट, फिर क्लास से बाहर. यस भव्या, अनम्यूट. भव्या, अनम्यूट योरसेल्फ. यस मैम. व्हाट डू वी यूज इन पास्ट प्रेजेंट परफेक्ट टेंस? मयंक है इसका नेम. बेटा बिल्कुल सीधे. मैम यस, प्रेजेंट परफेक्ट में हम क्या यूज करते हैं? मैम प्रेजेंट परफेक्ट में वी यूज हैज और हैव, हैज और हैव प्लस थर्ड फॉर्म. एंड पास्ट परफेक्ट? मैम पास्ट परफेक्ट हैड प्लस थर्ड फॉर्म. यस मैम, हैड प्लस थर्ड फॉर्म. ओके, अब कौन बताएगा? सिंपल प्रेजेंट, प्रेजेंट कंटिन्यूअस, प्रेजेंट परफेक्ट. एक और बचा, कौन सा? वेल डन मैम, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस. उसका रूल क्या होता है? मैम हैज और हैव प्लस आईएनजी वर्ब वन. बीन. बीन कौन कहा रह गया? ओके, सो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस. पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस had plus been verb one ing. चलिए, this is your present tense. Present tense तो हमारा finish. First form will change to second form. Is am are, was were, has have had, again has have had. तो आपको चार चीजें इसमें याद रखनी है. First form, speak up. Is am are? एक काम करो, सारे प्लस माइनस सारे कैंसिल करो, एक राइम सी बनाओ. फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म. हैज हैव हैड. ओके, फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म. इज एम आर, वाज वर, हैज हैव हैड, हैज हैव हैड. अब लर्न हो गए.
नाउ आई एम मूविंग टू पास्ट टेंस. ये चार रूल्स प्रेजेंट के हो गए. नाउ आई एम मूविंग टू पास्ट टेंस. अब सिंपल पास्ट टेंस में क्या आता है, प्लीज करें. अगर सेकंड फॉर्म पहले से दी है तो क्या करोगे? बस ये दो रूल्स हैं जो आपको अच्छे से लर्न करने. ये सारे बच्चे भूल जाते हैं. नाउ आई वॉन्ट टू सी सिक्स्थ सी को याद रहते हैं या नहीं रहते. वी टू अगर पहले से दी हो तो क्या आता है? एक ये रूल और एक एफ वाला. वी टू हैड प्लस वी थ्री. ये दो रूल्स हैं जो सारे बच्चे भूलते हैं, सिक्स ए बी के तो सारे. नाउ आई वॉन्ट टू सी आपको कितने याद रहते हैं. वी टू विल चेंज इन टू हैड प्लस वॉज वर हैड बी. ओके. एंड जी एंड एच आर द आई थिंक सबसे वो इजी वाले हैं. हैड इक्वल टू हैड, इट विल नॉट चेंज. अगर हैड आ गया तो वो हैड ही रहेगा. Had been भी क्या रहेगा? Had been. Same. So that's why मैं कह रही हूँ, that's why I'm saying that past tense is very easy, only these two rules are difficult. और ये सब भूलते हैं, आपको नहीं भूलना. V2 will change into had plus V3, was were had been. अभी हम future पे जाएंगे, future का एक ही rule है, that is very easy. उसमें आपने क्या करना है, विल को वुड में चेंज करना है बस. नो नीड टू डू फ्यूचर टेंस. ओनली आई पार्ट वन रूल, विल और शेल जब आ जाएंगे उसको किस में चेंज करना है, वुड में. ओनली दीज रूल्स आर देयर. नाउ लर्न इट. आई विल आस्क यू क्वेश्चंस. एक बार हम इकट्ठे नो नीड, बस ऐसे लिख दो आई तक, ए टू आई. एक बार हम टुगेदर वील रिवाइज इट. एंड बेटा आपकी टर्न जरूर आनी है, अच्छे से सुनना, क्योंकि मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है आपका ध्यान कहीं और है. वी वन इज एम आर हैज हैव हैज हैव. वी टू प्लस प्लस छोड़ दो, हैड. वी थ्री वॉज वर हैड. Had been, will, shall, learn it quickly. You have 1 minute. Your time starts now. Harshi, is there any question, beta? You have? Ma'am, no, ma'am. Answer dena tha, ma'am. Jo pehle ka hi raise hai. Okay, fine. Bhavya, do you have any question? क्विज़ी होना सबसे सुनना मैंने. मैम नो, पहले कही है. कृष्णा, डू यू वांट टू आस्क क्वेश्चन? यस. नो मैम, मैम ये मैम पहले कही है. ओके. भवेश मैम बोलिंग. Pavesh, repeat your question, beta. Your voice is cracking. Pavesh, repeat. No, I'm not able to hear you. You can rejoin the meeting, beta. There's some problem from your side. You can rejoin the meeting. Yes, 30 seconds are left. तो मैं आपको थोड़ा कंफ्यूज भी करूंगी, आपको सेंटेंस भी दूंगी. प्लीज अच्छे से ध्यान रखना, ठीक है? आई विल गिव यू वन वन सेंटेंस और आपको आंसर्स बताने. यही रूल्स आपको अप्लाई करने हैं. हाँ, आई विल गिव. And I request you to speak the answer slowly ताकि मैं ऑनलाइन स्टूडेंट से भी सेम क्वेश्चन पूछ सकूं. Have you done this? मैं erase कर दूं? Yes, बेटा.
उसकी टर्न है पहले कनिष्क बेटा नोटबुक क्लोज रखना साइलेंस शुड बी देयर प्लीज ओनली ही विल टेल मी आंसर यस कौन सी फॉर्म है ये तो रूल लगाओ अपने मन में लेट हिम ट्राई रूल्स आते हैं फर्स्ट फॉर्म इज इक्वल टू लगाओ फिर यस करेक्ट इफ यू नो द रूल्स यू हैव टू अप्लाई दोज रूल इन द सेंटेंस प्रेरणा प्लीज टेल मी द आंसर बेटा एक जशन क्या हुआ Prerna, tell me the answer. She said that she knew the truth. Okay. So in exam also you have to see this thing first. अगर past है तभी change करना नहीं तो नहीं करना. Okay? Ma'am. आपने पूरा sentence लिखना. Okay? Ma'am, your voice is not clear. Yes. हाँ जी बेटा नेक्स्ट में वही देने लगे यस बेटा इट्स अ काइंड ऑफ एक्सरसाइज आप लिख लो इसको भी हाँ जी ओके नेक्स्ट लाइन संकेत सेम सेंटेंस ऑलमोस्ट बस एक चेंज है लाउडली शी सेड दैट ओके वेल डन क्लैप फॉर हिम मुझे लगा था ये नहीं आएगा ओके सो कौन सी फॉर्म है ये गो सेकेंड फॉर्म का क्या रूल था जल्दी से बताओ Yes. तो सिक्स्थ सी को ये रूल याद हो गया जबकि किसी को नहीं होता ऑनेस्टली बता रही हूँ सच्ची नहीं होता किसी को नहीं बेटा थर्ड फॉर्म बोली उसने नो न्यू नोन शी सेड दैट शी हैड नोन द ट्रूथ हैड प्लस थर्ड फॉर्म ओके फुल मार्क्स टू टीम बी ऑल्सो नाउ नेक्स्ट वन थर्ड लाइन फर्स्ट हाँ जी बेटा हाँ जी यस ये बेटा ये टोल्ड में चेंज होता है ओके ही टोल्ड मी दैट कौन सा टेंस है बेटा दोनों इनकी टर्न ही आएगी आफ्टर दैट आई विल आस्क हर्षिया डोंट स्पीक सेट इज रिटन आउटसाइड अंदर चेंजेस होने हैं दैट इज श्योर नो रिपीट योर आंसर बेटा Okay, the question is passed to the next line. आधा ठीक है आधा गलत है बस एक प्रॉब्लम है बस छोटी सी दोबारा बोलो अपने मन में He told me that he would help me. आपने बेटा इसको चेंज नहीं किया आई चेंज अकॉर्डिंग टू द स्पीकर ओके सेट डाउन प्लीज
silence should be there. Harshia, vibration is going on. Okay, next. Yes, first line. Second, yes. बोलना नहीं है किसी ने भी, बिल्कुल भी. ओके, यस बेटा. ओके बेटा, यू हैवंट चेंज्ड द टेंस. व्हाट इज द रीजन? Well done, well done. Excellent. Okay. I will ask one online student, then I'll write the answer. Who will tell me? Bhavesh. Yes, ma'am. Ma'am, yes, ma'am. Beta, answer number 4. Ma'am, yes. Answer number 4. Can you hear me? She says. Yes, yes. Answer number. She four. Says that. She says that. That. She says that. She was waiting for the result. Okay. Well done. ठीक है बेटा. It will remain same because says is written outside. Then there will be no change. It will remain same. It won't get a she says that. She says. I heard it. I don't know. आपने कहा है कि नहीं. Okay. Next one. अब मैं यही same sentence लिख रही हूँ, but I am writing said here. Don't speak, please. Second term, I think, Deena. Yeah. Okay, aap hi bata do. Same sentence. Beta, same hai. Upar wala sirf said likha maine. Please tell me the answer. Well done. Clap for him also, क्योंकि यही दो rules हैं जो मुझे लग रहा था नहीं आएंगे. Okay, well done. ये clap करने के तरीके? Okay, बस. बहुत महंगी नहीं होती, clap कर सकते हो कभी कभी. Yes, Suhana, what is your answer? I hope you haven't heard the answer. She said that she had been waiting for the result. Okay, correct. Had been बोला था, have बोला था, अब मैं आपको some other changes की list दे रही हूँ, please note down some other changes, थोड़ी सी है बस. ये भी कब होनी है? इफ सेड इज रिटन आउटसाइड. ठीक है, यहाँ पे ब्रैकेट में लिख रहो, इफ सेड इज रिटन आउटसाइड. चलिए मैं आपसे क्वेश्चन पूछती हूँ. टुडे आई एम सेइंग दैट आई विल टेक योर टेस्ट टुमारो. ये आपने सेम डायलॉग मेरा नेक्स्ट मंथ अपने मम्मा को बताना है. हाउ विल यू से दैट? टुडे आई एम सेइंग दिस थिंग, टुमारो आई विल टेक योर टेस्ट. I will take your test tomorrow. Please note down and please let me know. My teacher said, comma, inverted comma, begin. I will take your test tomorrow. I will take your test tomorrow.
नॉर्मल आपने अपने मम्मा को ये बात बतानी है. शी वेट वेट टुमारो मतलब एक महीने बाद टुमारो टेस्ट है. टुमारो मैंने कोई चीज करनी है पर आप अपनी मम्मा को एक महीने बाद बता रहे हो तो टुमारो ही वर्ड यूज करोगे. लास्ट मंथ ओके जैस्मिन प्लीज टेल मी. आई डोंट यस प्लीज मैम आंसर होगा मैम आंसर इज माय टीचर सेड आई वुड टेक योर टेस्ट नेक्स्ट डे. आई डोंट एनकरेज यस आई डोंट एनकरेज स्टूडेंट्स टू स्पीक इन हिंदी बट इन दिस केस मैंने आपका टेस्ट कल लेना है. आपने यही बात अपने मम्मा को वन मंथ बाद बताई. हाउ विल यू से ये मेरे टीचर कह रहे थे कि उन्होंने टेस्ट कब लेना है अगले दिन द नेक्स्ट डे. सो प्लीज नोट डाउन द चेंजेस. ओके टुमारो विल चेंज इन टू टुमारो मीन्स द नेक्स्ट डे. यस्टरडे लास्ट डे द प्रीवियस और लास्ट डे बोथ आर करेक्ट. Previous or last day. Now, then, now, then. Next one, I'm writing here. This, I like this dress. ये बात आपने बड़े दिन बाद अपने मम्मा को बताया. तो this तो तब use करते ना आपके पास कोई चीज पड़ी हो. बट दिस इज नॉट इन फ्रंट ऑफ यू. आपने किसी को ये बात बतानी है. आई लाइक दिस ड्रेस. यस बस यही चेंजेस है. ओके आई विल गिव यू वन एक्सरसाइज टुमारो ठीक है वो आप लोग सॉल्व करोगे. बेटा प्लीज नोट डाउन मीटिंग ऑफ होने वाली है. प्लीज क्विकली नोट डाउन. सारे बच्चे ऐसे नहीं होते. कल मैंने टेंस एंड टेंसेस देने हैं तब मैं देखूंगी किसकी टीम विनर है. बेटा साइड हो जाओ वो नोट कर रहे हैं ऑनलाइन में. हाँ जी अच्छी है साफ है नीट है वेल डन. हैव यू नोटेड डाउन भव्या हैव यू नोटेड डाउन. यस मैम. बेटा कर लिया नोट आपने. यस मैम नोट कर लिया. एंड आई होप ऑल ऑफ यू बेटा हैव नोटेड डाउन. तो हर्षिया लास्ट वन बेटा यू आर रेजिंग योर हैंड. यस मैम. यस मैम मैंने पूछना था कि अगर विल से और सेज लिखा होगा तो मैम हमने टुमारो मी योर ये चेंज करना है. सेम रहेंगे ओके ओके मैम. यस थैंक यू मैम.